So once again, good afternoon, everyone. Now in our last class, I told you that we are going to discuss the examples of circles chapter. So today we are going to discuss that, beta. Everyone, you can open page number 178. Okay, first of all, open page 176. We'll wait for 1 minute. Let more students come in the class. Okay, beta. So see example number one. Given an arc of a circle, complete the circle. Given an arc of the circle, complete the circle. Now what is given to us? We have been given only an arc. How we can complete the circle? How we can complete the circle? Only if we know the center of the circle. Dekhiye, jaise aapko ek arc given hai. Suppose PQ. How to complete this? Right? We can complete this circle only if we know the center. So this we have done in the question also. What we will do, like see, this is point P. Is tarah se aapko agar aa jaye given an arc, to aap loge P point. Is tarah se you will make the arc is like this. Theek hai, pehle chord banaoge. कॉर्ड से फिर आर्क बनाओगे. मींस ये पी क्यू आर्क आपको गिवन है. आप अपनी मर्जी से जहां पर वो एक पॉइंट लोगे आर, और उस आर पॉइंट से पी आर को ज्वाइन करोगे और फिर आर क्यू को. बात समझ में आ गई? यू विल मेक नाउ आफ्टर दिस यू नो हाउ टू फाइंड द सेंटर. यू हैव टू मेक द परपेंडिकुलर बायसेक्टर. परपेंडिकुलर बायसेक्टर ऑफ पी आर, इसका परपेंडिकुलर बायसेक्टर बनाओगे. You will get one line passing from the center of PR. Similarly, another line perpendicular bisector. You all know how to make by taking more than half of the line segment. P से रख के ऊपर नीचे arc, R से रख के ऊपर नीचे arc, तो center से line pass करनी है. फिर इसी तरह से more than RQ line segment, we have to open the compass more than half of RQ. R पे रख के ऊपर नीचे arc बेटे, Q पे रख के ऊपर नीचे arc. पॉइंट आ जाएगा इंटरसेक्शन. फिर आपने कंपास कितनी खोलनी है सर्कल के लिए? ओ से लेके पी तक. चाहे ओ से लेके पी तक खोलो, चाहे ओ से लेके आर तक, चाहे ओ से लेकर क्यू तक. ऑल आर द रेडियस एंड ऑल आर सेम. सो फ्रॉम ओपी, जैसे मान लो ओ से लेके पी तक आपने कंपास खोली, तो यू विल बी एबल टू कंप्लीट योर सर्कल. ठीक है, this the same question you had in your exercise also. So this was all same ki ek arc given hai, aapne ek apna marzi se point le lena hai. Basically do chords hain, perpendicular bisector banate center loge, center se radius tak us point se leke you will complete the circle. Aata hota hai ye question paper mein. Next, this was example number 1 beta. Now let us discuss example number 2. Page number 178. If two intersecting chords of a circle make equal angles with the diameter passing through the point of intersection, prove that the chords are equal. So see, this is NCERT question. Example है आपकी book का. Examples किए होंगे तो ही paper में कर पाओगे. Now what it is? Two intersecting chords of a circle. पहले तो लाइन वाइज चलेंगे. इसका मतलब हमारे पास एक सर्कल है और दो कॉर्ड्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं. कैसे भी कर ले, ये दो कॉर्ड्स हमने इंटरसेक्ट कर दी. इफ टू इंटरसेक्टिंग कॉर्ड्स ऑफ अ सर्कल मेक इक्वल एंगल विद द डायामीटर. सपोज ए बी सी एंड डी, these are the two chords intersecting say at point E. It is making equal angle with the diameter. Diameter center kahan hai hamara? Center ye ho gaya hamara center. Theek hai, uske baad humne pehle diameter banate.
फिर एक कॉर्ड ऐसे, एक कॉर्ड ऐसे। बात समझ में आई? फिगर कैसे बनानी है? फिगर ऐसे बनानी है कि जो दो कॉर्ड्स हैं दे आर इंटरसेक्टिंग एट पॉइंट ई। ये दो कॉर्ड्स हैं जो ई पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं एंड दे आर मेकिंग इक्वल एंगल विद द डायमीटर पासिंग थ्रू द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। They are making equal angle with the diameter passing through the point of intersection means this angle is equal to this angle. Angle 1 is equal to angle 2. What we have to prove? We have to prove that the chords are equal. We have to prove that AB is equal to CD. So, given you can write yourself in a circle, AB and CD are two intersecting chords. This एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू। और जैसे हमारा सर्कल सेंटर हो गया ये, ठीक है। हाउ टू प्रूव दिस क्वेश्चन? यू विल ड्रॉ ओ एल परपेंडिकुलर टू सी डी एंड ओ एन परपेंडिकुलर टू ए बी। राइट डाउन बेटा, गिवन गिवन लिखिए। This is an important, all the examples are very important from this chapter. Write down. AB and CD are two chords intersecting at point E. AB and CD are two chords of a circle. Obviously, chords are of a circle only. AB and CD are two chords intersecting at point E. Angle LEO is equal to angle MEO means angle 1 is equal to angle 2. Construction, this is given, ye given me hai. To prove the chords are equal, AB is equal to CD, construction, draw OL perpendicular to CD and ON perpendicular to AB. See beta, the proof of this question is very simple. We need to prove the chords are equal. We have done that, the theorem. Chords equidistant from the center are equal in length. Chords equidistant from the center are equal in length, or equal chords of a, अगर chords equal है तो उनका center से distance equal होता है। अगर हम ये prove कर दें कि center से जो chords का distance है वो equal है, OL is equal to ON, then we can say that AB is equal to CD. कि सेंटर से अगर कॉर्ड का डिस्टेंस, दोनों कॉर्ड्स का डिस्टेंस सेंटर से बराबर है तो अल्टीमेटली द कॉर्ड्स आर इक्वल। सो हाउ कैन वी प्रूव द ट्रायंगल्स, द दिस ओएल इज इक्वल टू एन, बाय प्रूविंग द टू ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट। इट इज वेरी इजी। ट्रायंगल लोगे, एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू गिवन, दिस एंगल थ्री इज इक्वल टू एंगल फोर, ईच 90 डिग्री, एंड ओ ई इज इक्वल टू ओ ई। रूल कौन सा लगेगा? एंगल एंगल साइड। वैसे एंगल एंगल साइड, एंगल एंगल साइड जब आपको कॉन्ग्रुएंसी करवाते हैं बेटा तो आपको बोलते हैं एंगल एंगल साइड, पर्टिकुलरली रूल मेंशन नहीं होता, बट ये रूल हम अप्लाई कर सकते हैं। कौन सा रूल अप्लाई नहीं कर सकते? ए डबल एस या डबल एस ए, ये दो रूल कोई नहीं होते। सो एंगल, इन्होंने एग्जांपल में बुक वालों ने क्या किया हुआ है, इन्होंने क्या किया, अगर आपको पता है दैट इफ टू ट्रायंगल्स, टू एंगल्स ऑफ अ ट्रायंगल इज इक्वल टू द टू अदर एंगल्स ऑफ द ट्रायंगल। मान लो इधर देखो, दो ट्रायंगल हैं, ये 60 है, ये 40 है, ये 60 है, ये 40 है, मान लो। तो 60 40 100, ये कितना आएगा? 80। 60 40 100, ऑब्वियसली ये कितना होएगा? 80। मतलब अगर दो एंगल्स एक ट्राइंगल के दूसरे ट्राइंगल के दो एंगल्स के इक्वल है तो तीसरा वाला इक्वल ही होगा। तो इसलिए उन्होंने ये वाला एंगल इक्वल करके
एंगल साइड एंगल रूल लगा दिया, बट वो लगाने की जरूरत नहीं है, हम सीधा एंगल एंगल साइड रूल भी लगा सकते हैं. बाय एंगल एंगल साइड रूल द ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, देयरफॉर वी कैन से OL इज इक्वल टू ON. बाय सीपीसीटी इफ द ट्रायंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, अच्छा ये सीपीसीटी से हो गया, अगर OL ON के इक्वल है तो AB इज इक्वल टू CD, पॉड्स इक्विडिस्टेंट फ्रॉम द सेंटर आर इक्वल इन लेंथ. इसका प्रूफ कर लो, चाहे बुक में साइड पे कर लो, चाहे आपकी मर्जी है, नोटबुक पे कर रहे हो तो नोटबुक पे कर लो बेटा. लेट अस डू इट्स प्रूफ. जैसे एग्जांपल में किए आप सोचो वैसे फॉलो कर लोगे तो थोड़ा कंफ्यूज होता बच्चा आगे कि ये एंगल हमने ऐसे क्यों मैम बुक वालों ने किया हुआ है, जरूरत नहीं है वैसे करने की. वी विल राइट प्रूफ इन ट्राइंगल OLE एंड ट्राइंगल OME, एंगल 1 इज इक्वल टू एंगल 2 given, angle 3 is equal to angle 4, each 90 degree, and OE is equal to OE, common, therefore, triangle OLE is congruent to triangle ONE by angle angle side rule. This implies, yeah, therefore OL is equal to ON by CPCT. So this implies if OL is equal to ON, AB is equal to CD. Iska reason likhna padega bete aapko, odds equidistant from center are equal in length. So when in your exam the question comes बेटे, तो question जैसे अगर circles chapter की हम बात करें तो ज्यादातर chances यही होते हैं कि circles chapter question book में से ही आता है proof करने वाले, और NCERT का कोई भी question कोई भी example you cannot miss. And if the theorems are clear to you, you can find the angles also very easily. Kindly note down quickly, mark the angles. I'm going to rub the figure. ये प्रूफ कर लो बेटा, फिर एग्जांपल 3 करेंगे. एग्जांपल 3 की फिगर बनाने लगी हूँ. देखिए, आई होप एवरीवन हैज डन दिस. कम टू दिस क्वेश्चन नाउ. एबी इज द डायमीटर ऑफ द सर्कल, फिगर इज गिवन टू यू, बट स्टिल लुक द फिगर अगेन, हाउ टू मेक इट. एबी इज द डायमीटर ऑफ द सर्कल, सीडी इज अ कॉर्ड इक्वल टू द रेडियस ऑफ द सर्कल. ये एबी डायमीटर है सेंटर ओ पे, सीडी इज द कॉर्ड इक्वल टू द रेडियस, मतलब ये ओडी रेडियस OC रेडियस और ये जो तुम्हारी CD कॉर्ड है ये क्या है, इक्वल. AC एंड BD व्हेन एक्सटेंडेड, तो AC को ज्वाइन किया इन्होंने, AC एंड BD फर्दर, ये BD कौन सी लाइन बनाई है, BD लिखा है तो BD को क्या करना पड़ेगा, ज्वाइन आपको दिख नहीं रहा होगा, एक मिनट थोड़ा इधर को करके बनाती हूँ. I hope it is visible now. BD when produced, ये ना इधर कोई नहीं,
बिल्कुल पास से बनती है ऐसे. When produced, meet at point E. ये हमारी कॉर्ड है D. ठीक है. Prove that angle AEB 60. AEB मतलब ये एंगल हमने प्रूव करना है 60 डिग्री. टू प्रूव इसको 60 प्रूव करना है. देखिए बेटा, नाउ इट इज गिवन दैट CD इज इक्वल टू OC इज इक्वल टू OD. दिस इंप्लाइज देयरफॉर दिस इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये एंगल कितना आ गया 60. उसके बाद देखो आगे कैसे करेंगे. ये 60, ये CD है जो ये माइनर आर्क हमें दिख रही है, ये CD ने ये एंगल बनाया सेंटर पे. और अगर बेटा मैं इसको ज्वाइन कर दूं, मैं ज्वाइन कर सकती हूं, मेरी मर्जी है. अगर मैं इस CD को ज्वाइन कर दूं तो देखो, एक ये ज्वाइन कर दूं, ये तो ऑलरेडी ज्वाइन थी. CD इज मेकिंग दिस एंगल 60 एट द सेंटर एंड दिस CD C से ये लाइन, D से ये लाइन. CD इज मेकिंग दिस एंगल एट द रिमेनिंग पॉइंट ऑन द सर्कल. अब ये सेगमेंट में नहीं है, एंगल इन द सेम सेगमेंट नहीं है. एंगल इन द सेम सेगमेंट क्या होता है? मान लो ऐसे होता, एक बनाते, ये सीडी है, सीडी एक एंगल यहां बना रहा होता और सीडी एक एंगल यहां बना रहा होता. ठीक है, तो हम लिखते एंगल इन द सेम सेगमेंट. एक ही सेगमेंट पे किसी रिमेनिंग पॉइंट पे बन रहा होता सर्कल पे, तो हम कहते हैं, एंड मोर ओवर वो सर्कल के ऊपर बनता है, ऐसे डायमीटर पे नहीं बनता ऐसे, इस तरह से. ये है एंगल इन द सेम सेगमेंट. यहां पर कौन सी थ्योरम लगेगी? डिग्री मेजर थ्योरम. बात समझ में आ रही है सबको? This CD is making an arc 60 degree at the center and this CD is making this arc, this angle, sorry, which angle? CBD at the other point on the circle. And we know the angle at the center is double. So, ye angle tumhara kitna aa jayega? 30 degree. Theek hai? Now, ye diameter hai, ye semicircle, ye wala angle. In the circle, angle in the semicircle is 90. तो ये एंगल वन कितना आ जाएगा? 90. मतलब एंगल ए सी बी, समझ आ गई? ये एंगल वन, ए सी बी 90. अगर ए सी बी 90 है तो ये वाला जो एंगल है, ये कौन सा? बी सी ई, वो भी 90 हो गया. अब इस ट्राइंगल में देखो, ये 90, ये जो है 30, 90 प्लस 30 120, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओगे ये 60. थोड़ा सा समझने वाला, एक बार समझ आ जाएगी फिर बहुत इजी है. तो अगेन आई विल एक्सप्लेन, CD इज द कॉर्ड, OC एंड ये इक्वल है, तो ये कितना आ गया बेटे? 60. ठीक है, DB को इन्होंने पहले ही ज्वाइन करवाया हुआ है क्योंकि AC और DB प्रोड्यूस करके बनाते हैं ये वाला एंगल. सो CD इज मेकिंग 60, इसको ज्वाइन करोगे, ये आपने खुद लिखना है, ज्वाइन BC. सो देयरफॉर दिस एंगल इज 30. ये सारा प्रूफ बुक में है एंड इट इज वेरी इजी, समझने की बात है बस. ये 90 एंगल इन अ सेमी सर्कल, तो ये भी 90. फिर ये वाला जो ट्राइंगल है तुम्हारा, इसमें एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओगे, एंगल EAEB कितना आ जाएगा? 60. अगर इफ यू वांट मी टू राइट द फुल आंसर देन आई कैन राइट आल्सो, एंड इफ इट इज क्लियर प्लीज लेट मी नो. हां जी, क्लियर है बच्चों? आई नीड द रिस्पॉन्स.
Only it is clear to only two students, Dhiren and Jasleen and Aryan. Any doubt to anyone? Hanji Aparan. मैम एक बारी लिख दो, एक बारी लिख देती हूँ, फिगर दोबारा बनाती हूँ, फिर बेटा थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है इसमें, मैं लिख देती हूँ. राइट डाउन गिवन, ऐसे तो इसमें गिवन की जरूरत नहीं. ए बी इज द डायमीटर, ओ सी डी ज्वाइन कर दिया. चलिए प्रूफ करेंगे. सिंस OC इज इक्वल टू OD इज इक्वल टू CD, देयरफॉर ट्रायंगल COD इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. दिस इंप्लाइज एंगल COD इज 60 डिग्री. सबसे पहले यहां पर लिख सकते हैं बेटा कंस्ट्रक्शन में ज्वाइन बीसी ज्वाइन करना, नहीं भी लिखते अपनी मर्जी से ज्वाइन भी कर देते हो तब भी कोई बात नहीं है. ज्वाइन बीसी, नाउ एंगल सीओडी इज ट्वाइस ऑफ एंगल सीबीडी. बेटा अब मैं सीबीडी ही लिखूंगी, एंगल नंबर वन नहीं दूंगी, क्योंकि फिर आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है कि हमने वन, आप अपनी मर्जी से आपको क्लियर है आप एंगल वन ले लो, बट फिगर के अकॉर्डिंग सीबीडी अगर मैं लिखती हूँ तो आपको ज्यादा समझ आएगा. सीबीडी मतलब ये वाला एंगल, ये इसका डबल है 60/2 इज इक्वल टू एंगल सीबीडी. एंगल सीबीडी कितना आ गया बेटे, ठीक है. Now, angle ACB is 90 degree. Angle in semicircle is right angle is 90 degree. अगर angle ACB 90 है तो angle BCE भी कितना आया, 90. ये लिखने की जरूरत नहीं है, रीजन सीधा. दिस इंप्लाइज एंगल BCE भी क्या है, 90, ऑब्वियसली बाय लीनियर पेयर. अब आफ्टर दैट नाउ इन ट्राइंगल CBD, बस एक बार डिग्री मेजर थ्योरम यहां लिखना है बेटे, प्लीज यहां लिखो डिग्री मेजर, एक बार डिग्री मेजर थ्योरम, एक बार एंगल इन सेमी सर्कल, फिर ट्राइंगल सम एंगल सम प्रॉपर्टी. एंगल एसीबी, सॉरी ये वाला इधर वाला कौन सा है, बीसीई, अभी हमने जो लिखा है एंगल बीसीई प्लस एंगल सीबीडी प्लस एंगल AEB जो हमने प्रूव करना है इज 180 डिग्री. एंगल सम प्रॉपर्टी, ये कितना है 90, ये कितना है 30, सो एंगल AEB सॉल्व करके कितना आ गया 60, एंड वी हैव प्रूव. सो फिगर सेम है, मैंने अपनी तरफ से कोई एंगल 1, 2, 3 मार्क नहीं किए, तो नेमिंग ही दी है ताकि आपको क्लैरिटी हो. नेक्स्ट क्वेश्चन, एग्जाम्पल नंबर 4.
In figure A, B, C, D is a cyclic quadrilateral in which AC and BD are its diagonals. If angle DBC, this is 55 degree, and angle BAC, this is 45 degree, find angle BCD. This is very easy. Look here. देखिए बच्चे, ये आपको दिख रहा है, इसको छोड़ो एक बार, ये 55, ये CD बना रहा है, ये 55 मतलब एंगल ये वाला, और यही जो CD है ये वाला एंगल बना रहा है, ये भी आ गया 55, एंगल इन द सेम सेगमेंट, ये आपको गिवन है 45, 55 plus 45, 100. Now this is a cyclic quadrilateral. So therefore, angle BAD plus angle BCD is 180 degree. According to the theorem, ये अगर कितना है? 100, दोनों का सम कितना है? 180, तो ये कितना आ गया? 80. Very easy. ठीक है? इसका कर लेना बेटा खुद ही. लिखने को मैं लिख सकती हूँ, but I want to take the other examples also, and thereby we will finish all the examples today. सीधा सीधा प्रूफ है, बुक में गिवन. ठीक है, दोबारा एक्सप्लेन करूं, ये 55 तो ये 55, एंगल इन द सेम सेगमेंट, ये गिवन है 45, टोटल हो गया 100. ऑपोजिट एंगल्स का सम 180 होता है इफ इट इज अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल. अगर ये 100 है तो ये सीधा आ गया आपका 80. तो दिस इज वेरी इजी. सी द नेक्स्ट सम, नेक्स्ट एग्जाम्पल, सॉरी, जो आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 5 है ना बच्चे, दैट इज सेम सेम एज क्वेश्चन नंबर 10. दो सर्कल्स हैं, ठीक है, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी ये बताना है, लाई ऑन द लाइन, ये डायमीटर है, ये भी डायमीटर है, ये 90 एंगल इन द सेमी सर्कल, ये भी 90 एंगल इन द सेमी सर्कल, तो ये दोनों का सम 180 है, इसका मतलब ये स्ट्रेट लाइन, देयरफॉर दिस पॉइंट लाइज ऑन दिस लाइन. रिमेंबर, दिस इज क्वेश्चन एग्जांपल नंबर 5 इज सेम एज क्वेश्चन नंबर 10 ऑफ एक्सरसाइज 10.5. नाउ कम टू एग्जांपल नंबर 6, ये थोड़ा ध्यान से समझने वाली एग्जांपल है, है बहुत इजी, थोड़ा सॉल्व करना है इसको. देखो, प्रूव दैट द क्वाड्रिलेटरल फॉर्मड बाय द इंटरनल एंगल बाइसेक्टर्स ऑफ एनी क्वाड्रिलेटरल इज साइक्लिक. नाउ ए बी सी डी, दिस इज, वी विल टेक अ जनरल क्वाड्रिलेटरल. कहते हैं इसके जो एंगल बाइसेक्टर्स हैं, एंगल बाइसेक्टर से इन चारों एंगल के जो बाइसेक्टर से क्वाड्रिलेटरल बनता है, जैसे मान लो इसका ये एंगल बाइसेक्टर, इसका ये और इसका ये. ये समझ में आ गई, चारों एंगल से चार एंगल वो बाइसेक्टर्स आ रहे हैं. ई एफ जी एच, फिगर समझ में आ गई बेटे. हमने क्या प्रूव करना है कि ये जो सेंटर में क्वाड्रिलेटरल बन रहा है छोटे वाला, ये ई एफ जी एच, ये क्या है? एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटर. दिस इज अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटर. हाउ वी विल प्रूव दिस? आई विल टेक दिस एंगल एंड
इसको इस एंगल की बात करेंगे और इस एंगल की बात करेंगे इन टर्म्स ऑफ दीज टू एंगल्स एंड दिस एंगल. फिर दोनों एंगल्स को प्लस करेंगे तो 180 आएगा. फिर हम लिख देंगे कि ये क्योंकि सम ऑपोजिट एंगल्स का 180 है, इसका मतलब ये कैसा है, एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है. ठीक है, दो इट इज नॉट मेड इन द सर्कल बट सिंस इट विल बी सेटिस्फाइंग द प्रॉपर्टी ऑफ द साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल सो वी विल राइट. ठीक है, मर्जी है तो सेंटर में सर्कल बना देंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता. अब प्रूफ देखो कैसे करेंगे. सीधा प्रूफ लिखेंगे, गिवन एबीसीडी का क्वाड्रिलेटरल, दिस ए एच ए ई बी एफ सी एफ डी एच आर द एंगल बाय सेक्टर्स, दिस यू कैन राइट टू प्रूव ई एफ जी एच इज अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल. अब देखो बेटा, ये एंगल हुआ अगर मैं ये एंगल वन अंदर वाला, ये वन, ये टू ले लो, ये थ्री ले लो और ये फोर, नेमिंग भी ले सकते हो. नाउ कैन आई राइट हाफ ऑफ एंगल ए प्लस हाफ ऑफ एंगल बी प्लस एंगल टू इज इक्वल टू 180 डिग्री. ये लिख सकती हूँ, पहले इतना समझो. दिस एंगल इज व्हाट, इफ दिस इज द एंगल, आपको पता है कि अगर एंगल दिस इज सेंटर में से बाइसेक्टर, बाइसेक्टर मींस दैट लाइन व्हिच इज डिवाइडिंग द एंगल इनटू टू इक्वल पार्ट्स. तो अगर मुझे ये एंगल लेना है, सिर्फ हाफ ऑफ एंगल ए हाफ ऑफ एंगल बी लेके चलेंगे बेटा, वरना ज्यादा कंफ्यूजन होती है क्योंकि एंड में हमें ए बी सी डी चाहिए. क्या मैं लिख सकती हूँ कि ये क्या है हाफ ऑफ एंगल ए, ये क्या है हाफ ऑफ एंगल बी पूरे का हाफ और एंगल टू, सब मिलाकर क्या है 180 डिग्री एंगल सम प्रॉपर्टी. ठीक है, यहां से एंगल टू अपनी जगह पे रहेगा, 180 माइनस हाफ ऑफ एंगल ए माइनस हाफ ऑफ एंगल बी, एंगल टू इज इक्वल टू 180 माइनस, चाहे पहले स्टेप में ही कॉमन ले लो, माइनस हाफ कॉमन लेके एंगल ए प्लस एंगल बी. अब यहां पे ऊपर लिखो एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, ये एंगल टू है तो एंगल वन भी है, एंगल वन लिख लो चाहे एंगल टू लिख लो, दोनों बराबर है. ठीक है, चाहे आप यहां एंगल टू लिखे रहने तो ऐसे ही ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होगी. ऑल्सो एंगल थ्री इज इक्वल टू एंगल फोर, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल. नाउ आई टेक 2 मिनट्स एक्स्ट्रा. हाफ ऑफ एंगल डी प्लस हाफ ऑफ एंगल सी प्लस एंगल फोर इज अगेन 180 डिग्री, हाफ ऑफ एंगल सी प्लस हाफ ऑफ एंगल डी प्लस एंगल फोर इज 180 डिग्री. तो एंगल फोर कितना आ गया 180 माइनस हाफ ऑफ एंगल सी प्लस एंगल डी. दिस इंप्लाइज एंगल थ्री या एंगल फोर एक ही बात है, वो क्या आया है 180 माइनस हाफ ऑफ एंगल सी प्लस एंगल डी. दिस इज नंबर वन, दिस इज नंबर टू. इतना लिखो. ये रब कर दूं बच्चे, ये वाला पार्ट ये रब कर रही हूं, टू लाइंस. वन और टू आ गया. अब हमें पता है कि हमें इन दोनों को ऐड करना है, एंगल वन और एंगल थ्री, और फिर उसको वो दिखाना है कि वो क्या है 180 के इक्वल. नाउ एडिंग वन एंड टू, वन में क्या एंगल वन, मतलब चाहे आप एंगल वन और एंगल टू इक्वल, आप इसको सिर्फ एंगल वन भी लिख सकते हो. एंगल वन प्लस इधर से कौन सा एंगल उठाएंगे, थ्री, थ्री लिख लो चाहे फोर लिख लो, फिर उसको बाद में रिप्लेस कर लो, आपकी मर्जी है. लेफ्ट हैंड साइड को ऐड किया, आप राइट हैंड साइड को ऐड करेंगे, 180 माइनस
half of angle A plus angle B plus 180 minus half of angle C plus angle D. 180 plus 180, 360 minus half of angle A plus B plus C plus D. ये A plus B and quadrilateral के चारों angles का sum कितना होता है? 360. कट गया 360 माइनस 180 इज इक्वल टू 180. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा ये, मतलब हमारे पास क्या आ गया यहां से, एंगल 1 प्लस एंगल 3 इज 180 डिग्री. सो सिंस सम ऑफ ऑपोजिट एंगल्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल इज 180 डिग्री, this implies EFGH is cyclic quadrilateral, because we know that if the opposite sides is 180 degree then it is a cyclic quadrilateral. ये हमारा क्या है, एक cyclic quadrilateral. circle बना दोगे तब भी ठीक है, नहीं बनाओगे तब भी ठीक है. ठीक है जी. So with this beta, we have done all the examples also. We have discussed the examples also, because the examples are also very important from the examination point of view. So we are going to discuss now the extra question of some other chapter tomorrow. Right? See you in the next class, everyone. Take care.